हेलो दोस्तों। अगर आप कपिल शर्मा शो देखते होंगे तो आपने रिसेंट के कुछ एपिसोड देखे होंगे। उसमें कपिल शर्मा एक नए तरह का गेम खिलवाते हैं जिसमें एक्टर्स को वो बैलून देते हैं और कहते हैं कि इस गैस को इनहेल कीजिए और फिर अपने डायलॉग्स को रिपीट कीजिए। और जब वो उन डायलॉग्स को बोलते हैं तो बहुत ही फनी साउंड करता है और लोगों को बहुत मज़ा आता है। तो उन बैलून्स में कौन से गैस होते हैं और ये हमारे साउंड को कैसे चेंज कर देता है, आज की वीडियो में इसी चीज़ को जानेंगे। तो साउंड जो है बिना मीडियम के ट्रैवल नहीं कर सकता है। हमारे चारों तरफ एयर मौजूद है, हमारे गले में एयर मौजूद है, हमारे लंग्स में एयर मौजूद है। तो साउंड जो है हमारे लंग्स से एयर लेके हमारे गले से ट्रैवल करके एटमॉस्फेयर से ट्रैवल करके फिर दूसरे कान तक जाता है, फिर उसे वो आवाज़ सुनाई देती है। हमारे गले के अंदर एक वॉइस बॉक्स पाया जाता है जिसे हम लैरिंग्स भी कहते हैं। इसके अंदर वोकल कॉर्ड्स होते हैं जो कि मसल्स के बने हुए होते हैं और वो बहुत स्ट्रेस्ड यानी कि बहुत खींचे हुए होते हैं। जैसे कि कोई रबर बैंड या फिर कोई गिटार का स्ट्रिंग जो बहुत खिंचा हुआ होता है, वो उसी तरह के स्ट्रेस्ड होते हैं। जब हम कोई चीज़ बोलते हैं यानी कि साउंड जब प्रोड्यूस होता है तो वो लंग से हवा को लेके उसमें ट्रैवल करता है और फिर वो वोकल कॉर्ड से पास करता है तो वो वाइब्रेट करता है और उसकी एक फ्रीक्वेंसी होती है और हर व्यक्ति की अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती है जिससे हम साउंड प्रोड्यूस करता है और लोग सुनते हैं उसको। अगर हम एयर के जगह पे हीलियम या फिर सल्फर हेक्साफ्लोराइड यूज़ करें तो हमारी आवाज़ चेंज हो सकती है। हीलियम जो है एयर के मुकाबले 3 गुना हल्का होता है जिसकी वजह से ये हमारे एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा तेज़ी से ट्रैवल करता है। और सल्फर हेक्साफ्लोराइड एयर के मुकाबले 6 गुना भारी होता है जिसकी वजह से वो एटमॉस्फेयर में बहुत धीरे ट्रैवल करता है। अब मान लीजिए कि आपने हीलियम गैस इनहेल कर लिया तो अब हमारे लंग्स में जो है हीलियम गैस है, तो जब साउंड ट्रैवल करेगा तो वो हीलियम गैस के ऊपर बैठ के ट्रैवल करेगा। तो जब वो वोकल कॉर्ड से पास करेगा तो वो इतनी तेज़ी से पास करेगा कि उसके वाइब्रेशन बहुत तेज़ होने लगेंगे यानी कि उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से साउंड क्वालिटी यानी कि टोन में चेंज आ जाएगा और हमें एक फ़नी सा साउंड सुनाई देगा। सेम इसी तरह जब हम सल्फर हेक्साफ्लोराइड यूज़ करेंगे तो वो धीरे धीरे ट्रैवल करेगा यानी कि उसका फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन बहुत धीरे होने लगेगा, जिसकी वजह से भी हमारा साउंड की क्वालिटी चेंज हो जाएगी और टोन बदल जाएगा। जो हीलियम और सल्फर हेक्साफ्लोराइड में बेसिक डिफरेंस होता है वो ये होता है कि हीलियम जो है सिर्फ हाई फ्रीक्वेंसी के वॉइस को चेंज करता है और सल्फर हेक्साफ्लोराइड सिर्फ लो फ्रीक्वेंसी वॉइस को चेंज करते हैं। लेकिन अगर हम दोनों में से कोई भी गैस यूज़ करें हमें ये नहीं पता चलेगा कि हम कौन सा गैस यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि जनरली जब हम बोलते हैं तो उसमें तीनों फ्रीक्वेंसी होती है यानी कि हाई भी, लो भी और नॉर्मल भी। तो अगर उसमें से कोई भी एक चेंज हो जाएगा तो हमारा साउंड ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा और हमें एक अलग तरह की आवाज़ सुनाई देगी। तो हमें पता नहीं चलेगा कि बेसिकली क्या हुआ है, लेकिन हमारी आवाज़ चेंज हो जाएगी। तो ऐसा ही कुछ होता है इन केसेस में। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए, वीडियो को लाइक करने के लिए, चैनल को अभी जाके सब्सक्राइब करने के लिए, कमेंट में बताने के लिए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और शेयर करके नॉलेज बांटने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।